दोस्तों, आपने श्रीमंत दगड़ूशेठ हलवाई गणपति का नाम तो सुना होगा। ये लाइन सुनते आप में आपके मन में एक इमेज तैयार होती है जो कि पूरा गोल्ड की मूर्ति होती है। हमारे सबसे आराध्य देव भगवान गणेश जी की मूर्ति है। दोस्तों, क्या आप जानते हो जो गोल्ड है उस मूर्ति में 40 किलो से ज़्यादा का सोना है दोस्तों उस मूर्ति के अंदर। विसर्जन के दिन दोस्तों ये पूरी गोल्ड की मूर्ति 12 से 15 घंटे तक विसर्जन के लाइन में खड़ी होती है। दगड़ूशेठ हलवाई गणपति का विसर्जन नहीं होता, बस साल में एक बार मिरोनक होती है। इस पर्व में लाखों की भीड़ में लोग आते हैं, बस इस ख्वाहिश में कि एक बार दगड़ूशेठ गणपति का दर्शन हो जाए। त्योहार में ढोल और नगारे के बीच बीच में पूरा पुणे जश्न में डूब जाता है। दोस्तों, आप भी गणेश जी के भक्त हो दोस्तों, तो वीडियोस को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करो दोस्तों। थैंक यू।